मैं हेमंत गुप्ता। मुझे लोअर जॉ में काफ़ी प्रॉब्लम थी। मैं कई जगह दिखाया था, तो आई वॉज नॉट सेटिस्फाइड। तो मैं लास्ट में नागपुर में भी आता रहता हूँ, तो मैं नागपुर में आया और डॉक्टर वंदना उपवंशी के पास पहले भी दिखाया हूँ मैं कई बार। तो इस बार भी आया और वो कई रूट कैनल करने पड़े और साथ में क्राउन लगवाना पड़ा, मल्टीपल क्राउन। तो आई एम वेरी हैप्पी। मैंने सारा काम, मेरा ट्रीटमेंट हो गया अब की बार। आई एम वेरी हैप्पी with the service.